मो ना रविनारायण गौड़ वर्तमान 2025 ओडिशा सरकार तरफ मुख्यमंत्री कामधेनु योजना रे मोर 2टी गाई मिली। यही योजना रे मते कौन प्रकार सुझा पड़ोनी। मोर सफल गाई चाष देखी मते ओडिशा सरकार तरफ यही सुविधा मते मिल पारी। 10टा गाई 3टी छड़ा अच्छी दिन को 70 ରୁ 80 लिटर पर्यंत क्षीर हो। चाकरी अपेक्षा गाई चाष बहुत शांति लगुच। गाई काम कले बहुत खुशी लगुच। इनकम भी ए बहुत भल। क्षीर डिमांड भल अच्छी। 50 ରୁ 60 टका लिटर क्षीर बिक्री हो। गाई चाष कर मास को 50 ରୁ 60 हजार टका इनकम हो। मोर मुख्यमंत्री कामधेनु योजना रे जो 2टी गाई मते मिलिला मु आउरी मो फार्म टी को बड़ आकार रे करि परिबी। थिपई मु मोर मत्स्य प्राणी संपद विभाग एवं ओडिशा सरकार को धन्यवाद जनाउछि। आगामी 14 ରୁ 16 तारीख रे आम राज्य में अनुष्ठित होगा जाउथिबा मते मेला रे शामिल करथिबारु मु सरकार एवं प्राणी संपद विभाग को धन्यवाद जनाउछि।